सभी लोग वेलकम बैक टू अदर वीडियो। और ये है हमारा मालगाड़ी का सीन। देखो थोड़ा जूम करके दिखा रहा हूँ। ये वाला सीन ज़्यादातर मिलता नहीं है। हम एक और सीन दिखा रहे हैं आपको। कैसे सीनरी का है ये? तो दोस्तों ये सीनरी वीडियो है, तो मज़े लीजिए अच्छे से। और यहाँ का मौसम भी देखिए कितना अच्छा है। और अगर आपको अच्छे से ना दिखे तो सॉरी गाइस, मैं कुछ नहीं कर सकता। देख लीजिए ऐसे ही, ब्राइटनेस बढ़ा लीजिएगा। देखिए सॉरी गाइस, मैं थोड़ा लेट हो गया, इंजन आप देख नहीं पाए। पिछला वीडियो भी इसी समय पे बना है। देखिए इधर का। अरे ये सोहम तो मशाप गाइस मशाप में अब ज़रूर मशाप PPY को ज़रूर देखिएगा। और मेरे चैनल को भी ज़रूर देख के लाइक सब्सक्राइब और सब कुछ कीजिएगा। तो दोस्तों हम लोग वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सीनरी वीडियो था, इसलिए ये वीडियो अभी के लिए ख़त्म।